अस्सलाम वालेकुम। ये मियाँ वाली IGPCY भी हमें ज़ाद खान साहब ने भेजी है। तो इसमें मसला ये है कि ये स्टार लेके चल के कंप्रेसर बंद हो जाता है। तो इसमें हमने जब देखा चेक किया तो ये मैं आपको दिखाता हूँ। वीडियो बनाने का मकसद होता है हर का, लेकिन ये नहीं होता कि ये PCB को क्या मसला है, क्योंकि हमारा चैनल जो है ये हम इस बिना पे चलाते हैं कि लोग काम सीख लें, सिर्फ इसलिए। वो ये नहीं मसला कि हम ये चीज़ें वैसे नहीं करते। तो ये देखते हैं, अब इसको लगाते हैं हम कंटिन्यूटी मोड पे, ये देख सकते हैं। तो इसका ये IGBT था जो ये वाला, ये हमारा शॉर्ट है इसका, ये देख सकते हैं शॉर्ट। तो अब इसको निकालते हैं बाहर IGBT को हम। तो ये मैंने इसको बाहर निकाल लिया, ये देख सकते हैं आप। तो फिर एक दफ़ा इसकी चेकिंग करते हैं। तो ये देखें, ये इसका है, कौन सा है ये वाला इमीटर, और ये देख सकते हैं आप यहाँ पे लगाया और कंटिन्यू लगाएं ज़रा इसे। तो ये देखें दोनों यहाँ पे ये हमें शॉर्ट बोल रहे हैं। तो इसमें हुआ क्या है, इसमें जब देखा तो आपको मैं दिखाता हूँ अभी। यहाँ पे इसके ये इसका जो प्रिंट था, ये देखें, ये कलेक्टर वाला प्रिंट यहाँ से डैमेज हो गया इसका। तो अब ये डैमेज जब हुआ है तो इसमें इसकी डैमेज होने की वजह से जब ये गेट भी इसका शॉर्ट हो गया, ये भी हो गया, तो यहाँ से ये सारा जो वोल्टेज थे ये चले गए, हाई वोल्टेज इसके चले गए। इसको ये देख सकते हैं अब यहाँ पे ब्लास्ट हुआ इसका, ये देखें कि यहाँ पे गेट के ये जो ट्रांसफर ये ब्लास्ट होगा। तो अब इसके थ्रू जब जो हुआ कहाँ गया है, लाइन जी इसका डायग्राम दें ज़रा मुझे। तो ये देखें हुआ क्या, अब हुआ ये है कि जब ये यहाँ से इसका ये वाला कलेक्टर इसका जला इसमें, तो इसमें जो वोल्टेज थे यहाँ से इसमें कन्वर्ट हो गया इसके गेट में, यहाँ से जला, ये इस तरफ करंट हुआ, जब यहाँ से कन्वर्ट यहाँ पे, तो यहाँ पे इसके ट्रांजिस्टर जल गया, ब्लास्ट हुआ, और उसके बाद ये ट्रांजिस्टर जुड़ यहाँ पे जो है ये कनेक्ट हो गया इसके साथ, ये यहाँ पे इस पिन पे 28 पिन पे आ गई हाई वोल्टेज की स्पाइक आ गई। जब ये यहाँ पे स्पाइक आई है उस वक्त इसको झटका लग गया इस माइक्रो प्रोसेसर को। अब इसको हम जो मर्जी करें, ये किट जितनी देर तक इसका जो है माइक्रो प्रोसेसर डालेंगे नहीं, इसका ये रिपेयर नहीं हो। तो इसमें अब इसकी वजह से ये मसला, अब चला के भी इसे देख लेते हैं कि ये करता क्या। चलाएं जिसे। तो अब ये इसकी कम्युनिकेशन कर रहे 223 से, तो लैंग्वेज। तो और एक चीज़ और आपको बता दूं कि वीडियो के हवाले से भाई हमने कोर्स तैयार किया है जो ऑनलाइन क्लास की रिकॉर्डिंग है, जो फ्री ऑफ कास्ट में दे रहा हूं। लेकिन आपने मुझे फ़ोन करना है, किसी बंदे ने भी मुझे जो रब्ता है वो व्हाट्सएप पे नहीं करना, ना व्हाट्सएप मैं चलाता हूँ ना व्हाट्सएप यूज़र हूँ। आपने मुझे कॉल करनी, मैं आपको कोर्स फ्री होता है, कोई पैसे नहीं ले रहा, फ्री प्रोवाइड करूँगा जो ऑनलाइन क्लास की रिकॉर्डिंग है। तो अब हुआ गया इसमें, जिसमें आपको हर चीज़ की एक एक चीज़ का बता रहा हूँ मैं बड़े तरीके से, क्योंकि ऑनलाइन क्लास की है हमारी। तो अब इसे चलाते हैं, हम देखते हैं कि ये क्या करता है। ये देखें, अब मैं यहाँ पे प्लग इन इसको करता हूँ तो बज़ाहिर आपको ये देखें सही महसूस होगी यहाँ पे। तो F1 का एरर भी, ये देखें F1 का एरर दे रही। तो कभी कभी इस तरह है कि ये चल भी पड़ती है, चल के ये देख सकते हैं आप। अब F1 के एरर में चलेगी, कभी ऑन हो जाएगी, कभी F1, कभी ऑन हो जाएगी, कभी F1, ये इसमें प्रॉब्लम है। तो ये मैंने इसको अब जब तक ये इसका हम माइक्रो प्रोसेसर नहीं डालेंगे, ये देखें F1 के एरर में, तो ये रिपेयर नहीं होगी, ये प्रॉब्लम इसको है। तो इसका कई ऐसे मसले मसाइल होते हैं जो हमें तजर्बे से पता चलते हैं काम करके, तो वो हम अपना तजर्बा जो आपको कन्वर्ट करते हैं भाई, ये आप भी सीख लें ताकि आप काम करने में आपको आसानी हो जाए। तो शुक्रिया जी वीडियो देखने का, और इसके साथ ही जी खुदा हाफिज़। लेकिन इसमें जब ये लगा हुआ था तो इसमें F1 का एरर नहीं आ रहा था, अब सॉरी E5 का एरर नहीं, क्योंकि ये ब्लास्ट हो के इसमें कन्वर्ट हो गया। तो शुक्रिया जी वीडियो देखने का, खुदा हाफिज़। दोबारा भी आपको